નમસ્કાર દર્શક મિત્રો સત્યમે જયતે લાઈવ ન્યૂઝમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે છાણી તળાવ બ્યુટિફિકેશન બાદ સતત વિવાદમાં છાણી તળાવનું લાખો રૂપિયાના ખર્ચે કરાવ્યું હતું બ્યુટિફિકેશન બ્યુટિફિકેશન બાદ પણ તળાવ બન્યું ગંદુ ગોબરું તળાવમાં ડ્રેનેજના પાણી મોટી માત્રામાં લીકેજ થતા હોવાનું મોર્નિંગ વોકરોના આક્ષેપ મોર્નિંગ વોકરે સુવેઝના પાણીથી ઝેરી ગેસ ઉત્પન્ન થતો હોય તાત્કાલિક લીકેજ બંધ કરાવવા કરી માંગ અડધા ઉપરાંત તણાવ ગંદા પાણીથી થયું છે પ્રદૂષિત અમારા સ્વાસ્થ્યની સાથે ગ્રામ્ય લોકોના પણ સ્વાસ્થ્ય જોખમાય તેવી પરિસ્થિતિ સર્જાઈ मैं यस फोर्सेस का वेटरन हूँ नेवल वेटरन हूँ और मैं छानी गांव में रहता हूँ और हम लोग क्या है ऐसा फोर्सेस के रिटायर्ड आदमी हैं और भी लोग हैं सुबह सुबह आते हैं बहुत लोग आते हैं हम लोग लास्ट ट्वेल्व टू थर्टीन ईयर से यहीं पर आते हैं जब ये छानी गाँव का सिर्फ एक लेक था बाकी कुछ था नहीं तब हम आते थे और आज भी आ रहे हैं लेकिन उस टाइम क्या था मतलब पौंड ऐसा ही था जैसा अभी यहाँ पर बैठने का ये बना रखा है लाइट बना रखा है गार्डन बना रखा है ये कुछ नहीं था ठीक है गवर्नमेंट ने अच्छा काम किया था जो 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 लोग रहते हैं थाने गांव में उनके लिए शाम को आके बैठ के इसलिए गार्डन बनाया कि जहाँ पर उनको स्वास्थ्य के लिए अच्छा हवा मिले लेकिन क्या है जो जो, जो लास्ट छः सात महीने से मैंने नोटिस किया जो ये लीकेज हो रहा है पानी का ये पहले एक सिंगल से स्टीम आ रहा था धार आ रहा था लेकिन आते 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 ऐसा लग रहा है कि भाई पानी का स्रोत एक्सेस हो जा रहा है तो आप, पानी आप देख सकते हैं अभी आप देख सकते दे हो आप देख सकते हो पानी का क्या कंडीशन और ये है मेन चीज़ क्या है ये सीवेज का पानी है हम हमारे घर पे अगर थोड़ा सा संडास का पानी आ जाए हम तुरंत क्या करते हैं वी को बोलते हैं या मतलब जो कुछ उसको है उसको ठीक कर टिवे करते हैं लेकिन ये क्या है ये इतना एक वास्ट वॉल्यूम है और सेप्टिक टैंक का पानी यहाँ जा रहा है और ये एक दिन नहीं है अगर एक दिन जाता हम मान जाते हैं ठीक है बट एवरी डे यहाँ से पानी निकल रहा है डिस्चार्ज हो रहा है और इससे क्या होता है सेप्टिक टैंक का ही पानी जा रहा है वहाँ पर इस पानी से क्या होता है हेल्थ आसार होता है क्योंकि हम जब सुबह वॉकिंग आते हैं इस शोर से जा उस टाइम के गैस का फ्यूम्स निकलता है अगर आप अभी मैं अभी का टाइम होगा मेरे घर से एलेवन ओ अगर आप आफ्टरनून दो टू और टू थर्टी के बीच में आएंगे जब हीट ज़्यादा होगा उसका फ्यूम्स और भी आएगा आपको मालूम पड़ेगा और इससे कि हमारे हेल्थ हेल्थ एक्चुअली मेरा नहीं है मेरा तो होता ही होता है मैं चाहता हूँ कि आजू बाजू जितने भी लोग हैं घर हैं जितने भी लोग यहाँ रहते हैं उनको भी हेल्थ होगा फ्यूचर में होगा काउंसलर के लिए क्या कहोगे जो मैं काउंसलर के लिए बस इतना ही थोड़ा रिक्वेस्ट करूंगा सर आपने अच्छा काम किया कोई डाउट नहीं है गार्डन तो बना दिया पर थोड़ा मेंटेनेंस भी देखें उनका यही पिछले कई सालों से गार्डन बना हुआ है पर ये पानी का कंडीशन देखो गार्डन में कोई दूसरा कोई मेंटेनेंस नहीं है इसके गार्डन के नाम पे लाखों खर्चा होता होगा ये देखो लाइट्स वगैरह तोड़ के रखा हुआ है अब अब देखिए तो वो देखे वहाँ पर सबसे जहरीला चीज़ ये है अपना पानी जो गैस निकलता है ये आसपास में सबका अभी दिल्ली में जैसे आप देख रहे हैं पोल्यूशन से वजह से लोग सफर कर रहे हैं हो सकता है आगे वाले आने में ये आने की पीढ़ी भी सफर कर सकती है ये हमें हमेशा विकास की बातों करिए मोदी साहेब न विचारों द्वारा चले छे परंतु अधिकारों भ्रष्ट हो तार हमारा आंगड़ी उठावी पड़े जे रे हमें छाछी तलाव में आया है ત્યાં બહુ ગંદકી મારે છે સવારમાં અમે એક્સરસાઇઝ કરીએ તો એવો ગેસ ઉત્પન્ન થાય છે જેની માટે એ હાનિ પહોંચી પહોંચી શકે છે આરોગ્ય માટે છેડા થઈ શકે છે અહીં આગળ માણસ શા માટે આવે છે એક્સરસાઇઝ કરવા માટે અને હેલ્થને લઈને આવે છે પરંતુ હેલ્થને છેડા થતા હોય ત્યારે જનતાએ બોલવું પડે છે વિકાસના વિકાસની વાતો થાય છે વિકાસ થવો જોઈએ હંમેશા પરંતુ જે અધિકારીઓ ભસ્ટ છે એમની એમને પણ ખ્યાલ આવવો જોઈએ કે વહેલી તકે આ નિવાકરણ લાવે મારે એક જ કેવું છે કાઉન્સિલર હોય ધારાસભ્ય હોય સાંસદ સભ્ય હોય કે પછી મેયર હોય આનું નિવાકરણ વહેલી તકે આવે હું એવી આશા રાખું છું શું થાય છે અહીંયા છોડવામાં આવે છે આ આજુબાજુ સોસાયટીઓનું પાણી આવી રહ્યું છે એવું લાગી રહ્યું છે પાણી સોસાયટીઓનું આ ચોખું પાણી નથી આ ગટરનું પાણી અને બીજું બી પાણી હોઈ શકે છે કારણ કે આમાં આપણે ગટર લાઈન કેવી રીતે આપી છે આ કોઈ એ આપણે જાણકારી નથી